Good evening and Jai Hind. Can you hear me clearly at the back? Quiet, unlike normal of standing behind the lecture stand, I will be in front up here so that you know that I have nothing to hide. Okay? Beta, usko on kar dijiye zara. Okay. And the light, the upper ki light. Huh? Right, time now is 5:35 almost. Intent is not to keep you too long here. I hope to speak for about 50-55 minutes and we hope leave at least 30-35 minutes for comments and questions and answers. At the outset, you must have a deep look at the subject. I don't intend to go into nitty-gritties. Hum log sab bahut familiar hain nitty-gritties of Jammu and Kashmir ke saath. We most of us are very well versed. We have been there, we have met people, there are lots of interaction with people, etc. You hear everything on television every other day, you read the newspapers. But the bigger picture, the larger picture is something which is normally missing. And there will be some elements of that picture which I will weave into my talk. And inevitably, although this is Jammu and Kashmir, how can we then do away with what has happened in the recent past? Pulwama, 14th of February, Balakot, 26th of February, subsequently. So one of two things on that I will bring out. So let's go straight into something which anyone should expect. Sorry. Anyone should expect from a military speaker that we always start with in remembrance to those who have made the supreme sacrifice in the service of the nation. This is something I always like to do, because having worn the uniform for 40 years, one is sensitive to this aspect particularly. Having said that much, how can a talk by a military commander, former military commander, be without a map? There have to be maps. So let me start by this map. You can speak for hours on this map. Most Indian generals will be able to speak, Indian senior military leaders will be able to speak on this map. Let me only outline two, three things for you. Jammu and Kashmir is here. If you can see it, Jammu and Kashmir is here. This is the correct representation of the boundary of Jammu and Kashmir. If you happen to be speaking anywhere, I've been requested by someone to speak, and you pull out a map from Google and put it, you will get the wrong map. Aapko har dafe aadha Kashmir dikhega Cheen ke saath, aadha Pakistan ke saath. Please don't make that mistake. Number one. Number two, this is the territory of Pakistan. Pakistan ki sarzameen. What is important about this state country? In the army, we are taught one thing. If you don't know your enemy, and if you don't know yourself, if you don't know the enemy and you don't know yourself, ye Sun Tzu ki purani kahawat hai. If you don't know the enemy and don't know yourself, then you are stupid. You need to die. Nothing else in battle. इसलिए जो अपने दुश्मन को समझता नहीं है उसको कोई हक ही नहीं है लड़ने का. Let's try and understand a very simple fact. What is important about the territory of Pakistan? And let me see you tell you one thing. This is the only strategic space in the world which is neighbored by five civilizations. आप गिन लीजिए, इंडियन सिविलाइजेशन, चाइनीज, सेंट्रल एशियन, पर्शियन एंड अरब. दुनिया में कोई जमीन ऐसी नहीं है जहां पांच सिविलाइजेशन उसके इर्द गिर्द हैं. एवरी वन हैज गॉट समथिंग टू टेक अवे एंड एवरी वन हैज गॉट समथिंग टू गिव इट, विच इज वाई इन इंडिया हम हर बार सोचते रहते हैं कि हम वी आर ए डेमोक्रेसी, वी आर अ फंक्शनिंग सक्सेसफुल डेमोक्रेसी, ए पोलिटिकल आर्मी, इकोनॉमिकली वाइब्रेंट. ये जो है देश विच इज हाफ रन बाय द आर्मी इट सेल्फ, डाउन टू $7 billion इन फॉरन एक्सचेंज रिजर्व, इसकी इंपॉर्टेंस क्या है, इसकी अहमियत क्या है, दुनिया क्यों इसको इसके पीछे जाता है? एंड देन यू रियलाइज जो स्ट्रेटेजिकली हाउ इंपॉर्टेंट पाकिस्तान इज. कैन यू इमेजिन द एनीथिंग इन अफगानिस्तान विदाउट द सपोर्ट ऑफ पाकिस्तान? दे कांट फाइट अ वॉर इन अफगानिस्तान विद बेसिस इन ताजिकिस्तान. कुड दे हैव डन? वाई डिड दे बिकम सच एन इंपॉर्टेंट कंट्री फॉर सऊदी अरेबिया? बेसिकली to flank Iran, Shia Iran. So there can be many, many reasons which can draw out on the importance of Pakistan. I will not go beyond that. I will straight away bring you down to Jammu and Kashmir.
और ये एक मैप है जम्मू कश्मीर का, मैंने आपको एक पहले तो पूरा मैप भारत का दिखा दिया जिसके अंदर कश्मीर है। ये है जो असलियत है आज, दिस इज हाउ इट इज ऑक्यूपाइड। यू सी, लेट्स किल दिस इशू ऑफ चाइना। 38,000 स्क्वायर किलोमीटर अक्साई चीन में है, गिलगिट बाल्टिस्तान पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर, ये ही हमारे पास है अभी। और ये जो पर्पल लाइन आप देख रहे हैं, दिस लाइन इज द लाइन ऑफ कंट्रोल। लाइन ऑफ कंट्रोल का मतलब क्या है? LOC, फौज में हम इसको LC कहते हैं, बाकी LOC कहते हैं। LOC की एक दो चीजें जो आपको मैं बता दूं, LOC वो जगह है जहां पर दोनों फौजें आई बॉल टू आई बॉल रहती हैं। इंटरनेशनल बॉर्डर पे पंजाब में, राजस्थान में आर्मी दूर है, आगे रेंजर्स हैं, BSF है, आर्मी दूर है, यहां पर आर्मी इज नेक्स्ट टू ईच अदर, आई बॉल टू आई बॉल। दूसरे, यहां पर एक रूल है, अनसेड रूल, इट इज सेज ग्रैबर्स कीपर्स, जो पकड़ के रखेगा जमीन वो रख लेगा अपने पास। तो मतलब एवरी डे यू हैव टू बी केयरफुल कि कोई चढ़ के अपनी जमीन ना कब्जा कर ले, क्योंकि ये कब्जा कर लिया तो जमीन उसके पास हो जाएगी। एंड दैट इज व्हाई योर आर्मी हैज टू बी 24/7 365 डेज अ ईयर, इट हैज टू बी अलर्ट एट ऑल टाइम्स, यू कांट लूज अ पीस ऑफ इंडियन टेरिटरी एनीवेयर। द डिफरेंस इज हियर, इसको LAC कहते हैं, लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल। लॉट ऑफ पीपल डोंट मिक्स अप बिटवीन LOC एंड LAC। ये LAC है, लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल। ये डिमार्केटेड नहीं है चाइना के साथ, ना डेलिनेटेड है, एक परसेप्शन है चाइना का, एक परसेप्शन है हमारे पेट्रोल एक दूसरे के एरिया में घुस जाते हैं, दैट इज हाउ क्लैशेस टेक प्लेस। फॉर्चुनेटली आर्म्ड क्लैश इंडिया चाइना के बीच में यहां हुआ ही नहीं है। 1967 वॉज द लास्ट बुलेट फायर्ड एट नथुला, उसके बाद से कभी नहीं हुई है। लास्ट टाइम यहां पर एक क्लैश हुआ था जिसमें एक दूसरे, फर्स्ट टाइम इन द वर्ल्ड द टू आर्मीज फॉट विद स्टोन्स अगेंस्ट ईच अदर, पत्थर फेंके एक दूसरे के ऊपर, दैट इज हाउ वी हैव बीन डूइंग इट। बाकी ये शख्सगम इज अ एरिया विच पाकिस्तान हैज सीडेड टू चाइना टेम्पररली, सपोजिडली टेम्पररली 1963-64 में, और कहा है कि जब रिजॉल्व हो जाएगा जम्मू कश्मीर तो ये इलाका वापस आ जाएगा। दिस इज ऑल्सो टू फेसिलिटेट द बिल्डिंग ऑफ द काराकोरम हाईवे विच अल्टीमेटली हैज बिकम सब आर्म एन एलिमेंट ऑफ द चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर। ये वैली है श्रीनगर वैली, एक छोटी सी जगह, दो जगह मैं और आपको बता दूं। इंटरनेशनल बॉर्डर 209 किलोमीटर का इंटरनेशनल बॉर्डर हम कहते हैं, पाकिस्तान इसको वर्किंग बाउंड्री कहता है, कहता है ये सेटल्ड बाउंड्री नहीं है, इसके ऊपर भी अभी डिस्प्यूट है, हम कहते हैं कोई डिस्प्यूट नहीं है। यह है 121 किलोमीटर AGPL एक्चुअल ग्राउंड पोजिशन लाइन, यह सियाचिन में है, इसके ऊपर मैं आपको और बताऊंगा। जो कभी वैली में नहीं गया है उसको मैं एक टूरिस्ट के तौर पर ले जाता हूं वैली के अंदर। दिस इज अ पिक्चर, दिस इज अ पिक्चर ऑफ द वैली। ये है वैली, पीर पंजाल, किश्तवाड़, ग्रेट हिमालयन, शमशाबारी, अलाइन करते हैं आपको, श्रीनगर ये है, और बनिहाल ये है, जवाहर टनल यहां पर है, वेरी इंपॉर्टेंट लैंडमार्क जो सबको मालूम होना चाहिए, होली केव, अमरनाथ कहां है, अमरनाथ यहां है। अगर आप जाते हैं अमरनाथ यात्रा में तो आपको 48 किलोमीटर पहलगाम से यहां से जाना पड़ेगा अमरनाथ, और उसके ऊपर से गो डाउन टू बालताल ऑन द अदर साइड 14 किलोमीटर एंड देन कम अवे। छोटा रास्ता आप अपनाना चाहते हैं तो यू कैन गो स्ट्रेट टू बालताल एंड क्लाइम 14 किलोमीटर एंड कम थ्रू दैट ऑल्सो। ये 48 किलोमीटर जाएंगे तो आपको 3 दिन लगेंगे, एंड सम ऑफ द मोस्ट अमेजिंग सीनरीज ऑफ द वर्ल्ड एंड अमेजिंग एक्सपीरियंस टू गो ऑन द अमरनाथ यात्रा इटसेल्फ। आई क्लेम, ये बहुत बड़ा बोस्ट है मेरा, आई हैव गॉट बोस्टिंग राइट्स ऑन दैट, कि जब मैं कोर कमांडर था तो 6,42,000 पिलग्रिम गए थे अमरनाथ। दिस द रिकॉर्ड, इट्स नेवर हैपेंड बिफोर, मेक्स मी वेरी प्राउड। ये साउथ कश्मीर है, ये नॉर्थ कश्मीर है, और ये लाइन ऑफ कंट्रोल है जो आपको मैंने दिखाई थी, पर्पल लाइन ऑफ कंट्रोल। ये साउथ है, ये नॉर्थ है, श्रीनगर बीच में है, झेलम रिवर ये है, बारामूला, श्रीनगर, अनंतनाग, ये सब नाम आप सुनते रहते हैं बहुत। आजकल फोकस जो है वो साउथ कश्मीर पे ज्यादा है, हालांकि पॉलिटिकल कैपिटल ऑफ कश्मीर इज इन श्रीनगर, बट आइडियोलॉजिकल कैपिटल ऑफ द करंट प्रॉब्लम इज नॉट इन श्रीनगर। ये गलतफहमी है बहुत लोगों को कि जो रेडिकलिज्म है एंड एवरीथिंग विच इज देयर, इसकी ग्रोथ जो है श्रीनगर से ही होती है, नहीं होती है, ये होती है कुलगाम से। यहां दिस इज द हेडक्वार्टर ऑफ द जमाते इस्लामी विच इज नॉट बीन बैंड बाय द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ओनली रिसेंटली, द JEI। क्यों जमाते इस्लामी को बैन किया है और क्यों नहीं अहले हदीत को किया है, ये मुझे नहीं मालूम, बिकॉज अहले हदीत इज अ फार मोर
डेंजरस ऑर्गेनाइजेशन देन द JEI. बाकी आप देख लीजिए, दिस इज द एरिया विच इज इंटेंस एज फार एज ऑपरेशन आर कंसर्न्ड. यहां पर जो एक ट्राइंगल है, क्वाड्रेंगल है, यहां पर अवंतीपुर, पुलवामा, शुपिया, कुलगाम, दिस इज द मेन एरिया, द सेंटर ऑफ ग्रेविटी. साउथ कश्मीर इज ऑल्सो द ग्रेनरी ऑफ कश्मीर. इट इज गॉट द बेस्ट सैफरन, बेस्ट एप्पल. आप लोग आमरी एप्पल खाते हैं, आपको यह मालूम होना चाहिए, वो शुपिया से आता है. यहां से दिस इज द रूट, द न्यू रूट कॉल्ड द मुगल हाईवे. इट्स कॉल्ड इट्स ऑन थ्रू दिस रूट यू कैन गो फ्रॉम श्रीनगर डाउन टू रजौरी इन अ सिंगल डे एंड कम बैक. पहले जमाने में आपको यू हैड टू गो ऑल द वे बाय जम्मू एंड गो दिस वे. नाउ यू कैन डू इट इन द नॉन विंटर टाइम. विंटर के टाइम पर यह अभी बंद है. दो इंपॉर्टेंट चीजें जो मालूम होनी चाहिए. इन्फिल्ट्रेशन ज्यादातर यहां से होता है, उड़ी से लेकर और दावर, ये जो गुरेज का इलाका है यहां पर से होता है. रिक्रूटमेंट ज्यादा यहां होता है. तो दो चीजें आपको मैंने पहलू बता दिए. एक रिक्रूटमेंट, जिससे कि टेररिस्ट बनते हैं लोकली, और दूसरा इन्फिल्ट्रेशन, जो टेररिस्ट आते हैं बाहर से. दीज आर द टू एलिमेंट्स विच एड अप टू द ह्यूमन रिसोर्सेज विच मेकअप द टेररिस्ट स्ट्रेंथ इन कश्मीर. इसके अलावा मैं आपको आगे ले जाता हूं, एंड आई थॉट आई मस्ट एक्सप्लेन टू यू एट दिस स्टेज, बिकॉज आमतौर पर भारत में बहुत कम लोग हैं जो आपको समझा सकेंगे कि सियाचिन का इशू क्या है. और बहुत लोग कहते हैं कि ये क्यों हम लड़ रहे हैं इसके लिए, इसको क्यों नहीं दे देते. यहां तो नॉट ए ब्लेड ऑफ ग्रास ग्रोज हियर, देयर इज नो हैबिटेबल, देयर इज नो हैबिटेशन देयर, तो व्हाई आर वी, व्हाट आर वी फाइटिंग फॉर द आईसी वेस्ट. आपको समझाता हूं ब्रीफली. 1972 में ये NG-9842 तक हमने डेलिनेट की थी लाइन ऑफ कंट्रोल. इसके ऊपर डेलिनेट नहीं क्यों, क्योंकि दिस एरिया वॉज कंसिडर्ड अनइनहैबिटेबल, ग्लेशिएटेड एरिया. तो एक लव्स उस पर लिखा था अग्रीमेंट में, इट सेड द लाइन ऑफ कंट्रोल फ्रॉम 9842 ऑन पॉइंट ऑन द मैप विल रन नॉर्थ टू द ग्लेशियर्स, नॉर्थ टू द ग्लेशियर्स. जब ऐसे लफ्ज इस्तेमाल करते हैं ना, ये लफ्ज कभी कभी जो हैं, इतिहास के लफ्ज जो हैं, वापस आ जाते हैं आपके ऊपर. दे केम बैक टू हिट अस सिक्स इयर्स लेटर इन 1978 वी फाउंड पाकिस्तानी पेट्रोल्स गोइंग इनटू दिस एरिया. इफ वी डिड नथिंग अबाउट इट, दिस एरिया वुड हैव ऑल बिकम पाकिस्तान. दैट इज द टाइम व्हेन दिस होल थिंग स्टार्टेड. व्हाट इज द परसेप्शन ऑफ द बाउंड्री ऑफ लाइन ऑफ कंट्रोल हियर. पाकिस्तान कहता है कि नॉर्थ टू द ग्लेशियर का मतलब है 9842 से डायरेक्ट लाइन ज्वाइन करना काराकोरम पास. भारत कहता है कि जब इंटरनेशनल डिस्प्यूट इस तरह की होती है तो कुछ इंटरनेशनल नॉर्म होते हैं. वो नॉर्म जो है, जब कार्टोग्राफिक प्रॉब्लम होता है मैप के ऊपर इस तरह से, तो वह नॉर्म होता है कि वॉटरशेड को लेते हैं हम बाउंड्री के तौर पर. वॉटरशेड यहां पर साल्टोरो के साथ साथ है, तो हमारी क्लेम लाइन है साल्टोरो रिज, 21,000-22,000 फीट के ऊपर जाता ही. तो अब ये पूरी डिस्प्यूट जो है इज ओनली दिस वेज ऑफ टेरिटरी, दिस इज द वेज ऑफ टेरिटरी. अब एक दो चीजें इसमें सुन लीजिए. पाकिस्तान कहता है कि लेट्स हैव अ म्यूचुअल विड्रॉल. हर दफे कहते हैं आपको सर लेट्स हैव अ म्यूचुअल विड्रॉल, दोनों आर्मी हट जाएंगी. आप में से जो कहेंगे कि लेट्स हैव अ म्यूचुअल विड्रॉल, आपको एक चीज याद दिला दूं मैं, जब म्यूचुअल विड्रॉल होगा ना तो एक ही आर्मी हटेगी, सिर्फ एक ही आर्मी हटेगी, वो है इंडियन आर्मी. क्योंकि पाकिस्तान तो सियाचिन में है ही नहीं. पाकिस्तान ने पिछले 40 साल से अपने पॉपुलेशन को, अपने पब्लिक को ऐसा बेवकूफ बनाया है कि हम तो सियाचिन में बैठे हैं. अरे सियाचिन तो ये है हमारे कब्जे में, साल्टोरो ये है जिसके ऊपर हमारा पहरा है, तुम तो यहां बैठे हो नीचे. जब हम जैसे आते हैं ना पाकिस्तानी जनरल्स के सामने, और जब हमारे हमको कहते हैं वो, तब हम उनसे कहते हैं आपने सियाचिन देखा है, कहते हैं हां देखा है. मैं कहां से देखा है आपने, पूरा साल्टोरो तो हमारे पास है. यू सी दीज आर द इश्यूज विच नो वन इन इंडिया नोज एंड नो वन इन पाकिस्तान नोज. द पाकिस्तानी मीडिया इटसेल्फ इज फूल्ड अबाउट दिस एंड द पाकिस्तान आर्मी हैज बीन एबल टू रूल द रूस्ट ऑन दिस इशू. द इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट ऑफ द मोर इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट ऑफ दिस इज इफ यू अग्री टू वेकेट दिस एरिया, दोज हु हैव सर्व्ड देयर विल टेल यू to hold the Karakoram ridge, the range, Karakoram range, strongly enough in against the co-opted strength of China and Pakistan together will become virtually impossible. Aapka defense of Leh
will be based on the Ladakh range, which is one range below here. और फिर कौन सी सिक्योरिटी रही आपकी जब आपकी एक रेंज है सामने और पीछे आपका कैपिटल है ऑफ द रीजन. व्हाट काइंड ऑफ सिक्योरिटी आर यू गोइंग टू गिव टू लद्दाख? देयरफॉर इट इज एसेंशियल दैट वी कंटिन्यू मेंटेनिंग आवर स्ट्रेंथ इन दिस एरिया. 4 करोड़ रुपए दिन के भारत जैसी इकोनॉमी के ऊपर कोई फर्क नहीं पड़ता है. 1600 crores, 1500 crores अ ईयर वी स्पेंड. अनफॉर्चुनेटली वी हैव टू, बट दिस इज नेशनल सिक्योरिटी. ओके, अब मैं बहुत ही एक अहम स्लाइड पे आया हूं. अगर कश्मीर का मसला समझना है तो यह स्लाइड आपको समझाता है. 71 में पाकिस्तान हार गया, बांग्लादेश बन गया, मगर पाकिस्तान की स्पिरिट नहीं गई. अपने दुश्मन को पहचानो. आफ्टर 1971 देयर वाज अ सिविल रूल फॉर 5 years, 6 years, फ्रॉम 72 टू 77, जुल्फिकार अली भुट्टो इन कंट्रोल. 77 देयर वाज अ कूप डेटा, जिया उल हक केम टू पावर. द जिया डॉक्ट्रिन स्टार्टेड फ्रॉम देयर. जिया की डॉक्ट्रिन सिंपल थी, बदला तो लेना है भारत के खिलाफ. वी हैव टू टेक रेट्रीब्यूशन, रिवेंज. कैसे लेंगे? चढ़कर गोला बारूद मार के, न्यूक्लियर बॉम्ब मार के? नहीं, देश तो स्मार्ट होते हैं ना, ऐसे नहीं लड़ाई लड़ते. इट इज नॉट अ वॉर ऑफ एट्रिशन, इट इज अ वॉर ऑफ मनूवर. आप अच्छे आर्मर्ड कोर वाले ऑफिसर से पूछिए, वो हर दफे आपको बताएगा कि मनूवर इज द वे ऑफ फाइटिंग, नॉट एट्रिशन. एट्रिशन इज के चढ़ जाओ, उससे कोई जीत नहीं हासिल होती है. जिया वॉज एन आर्मर्ड कोर मैन. सर, आई एम ग्लैड जॉन सहगल इज सिटिंग हियर, हु इज अ वेरी एमिनेंट कैवेलियर हिमसेल्फ. ही वाज एन आर्मर्ड कोर मैन, अ कैवेलियर. दिमाग उनका यह था कि देखिए, पाकिस्तान जो है इंडिया की कन्वेंशनल आर्मी के साथ कभी मैच नहीं कर सकता, इकोनॉमिक स्ट्रेंथ के साथ कभी नहीं मैच कर सकता. देख लीजिए, आज $7 बिलियन वर्सेस $400 बिलियन इन फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स, कौन से मैच करेंगे? वो आर्मी तब भी मैच कर रही है, 6,50,000 की है और हमारी 1.3 मिलियन की है. मगर इट इज नेसेसरी टू अचीव अ न्यूक्लियर पैरिटी. न्यूक्लियर पैरिटी अगर आपके पास एक बम है और हमारे पास 100 बम है, तकरीबन पैरिटी हो जाती है. तकरीबन पैरिटी, क्योंकि वो थ्रेट रहता है हर वक्त. न्यूक्लियर हथियार लड़ने का हथियार नहीं होता, न्यूक्लियर हथियार डिटरेंस का हथियार होता है, न्यूक्लियर हथियार फॉरेन पॉलिसी का हथियार होता है. दिस हैज टू बी रिमेंबर्ड पब्लिकली, इट हैज टू बी रिमेंबर्ड. यू हैव टू ओवरकम एसिमेट्री एंड बीफ्रेंड अ रिच इस्लामिक स्टेट. देखा आपने कैसे इस्लामिक वर्ल्ड के अंदर कैसे सऊदी अरेबिया को ओनरशिप देकर इस्लामिक बॉम्ब बना के, कि पाकिस्तान का बॉम्ब तो इस्लामिक बॉम्ब है. दिस इंप्रेशन एंड परसेप्शन वॉज क्रिएटेड टू ड्रॉ द मनी, एंड दैट इज हाउ $20 बिलियन दे दिए. अभी आपने देखे चाहे उसके लिए ग्वादर के लिए, सऊदी अरेबिया ने $3 बिलियन वर्थ ऑफ एनर्जी क्रेडिट्स दे दिए, वो आता जाएगा पैसा. एंड द लास्ट एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट ऑफ दिस स्ट्रेटजी वॉज टू अवेट द अपॉर्चुनिटी टू एक्सप्लॉइट इंडियाज इंटरनल फॉल्ट लाइन्स. भारत की बहुत फॉल्ट लाइन है. जो कहता है कि भारत एक है, गलत कहता है. भारत के अंदर रियालिटी इज देयर आर फॉल्ट लाइन्स. We are one as a nation, but there are cracks here and there which we need to cement all the time. We need to join them together. What are these fault lines? Religious, casteist, linguistic, regional, ethnic. Har tarah ke kabo hain. Jahan opportunity mil jaye, ek aag laga do aur usko exploit karo. Now this is the typical way of fighting a war which is called hybrid war. और ये मुझे अचंभा होता है कि भारत के अंदर हम हर लड़ाई को पढ़ते हैं, हाइब्रिड लड़ाई को कभी नहीं पढ़ते. इवन आर इंस्टीट्यूशंस ऑफ द आर्म्ड फोर्सेस आर नॉट इवन स्टडिंग हाइब्रिड वॉर, ओनली रिसेंटली दे स्टार्टेड स्टडिंग इट. जिया वॉज क्लियर इन हिज माइंड, ये लड़ाई जो है हाइब्रिड है, कन्वेंशनल लड़ाई नहीं है. कन्वेंशनल लड़ाई तो खत्म हो जाएगी 14 दिन के अंदर, 16 दिन के अंदर. दिस इज अ वॉर विच कैन कंटिन्यू. फ्लेक्सिबिलिटी है, लॉन्जिविटी है, लिमिटेड एग्जॉशन ऑफ रिसोर्सेज है. थोड़ा सा पैसा लगाकर, थोड़ी सी एफर्ट करके, और आप अपने दुश्मन को नीचे ला सकते हैं. नाउ यू सीइंग हाउ स्लोली स्लोली द वॉर ऑफ 1,000 cuts, दिस इज द वॉर ऑफ 1,000 cuts. इसके अंदर दुनिया भर के डोमेन है, कन्वेंशनल है, इररेगुलर है, साइबर है, इकोनॉमिक है, ट्रांसनेशनल क्राइम है, और सबसे इंपॉर्टेंट चीज आजकल इंफॉर्मेशन वॉरफेयर, सूचना की लड़ाई,
fake news. I hope you know that in Singapore University, there's a whole department of fake news. There's a department of fake news today. I was surprised to see that. There's a subject being studied. Information warfare. Pakistan raised its inter-services public relations in 1949. Humne kab khada kiya apna last? Kis koi batayega? Aaj tak nahi khada hua. Because India did not recognize as a larger nation, a big-hearted nation, we felt our security was good enough with a big standing army, a big paramilitary forces and CAPF, Central Armed Police Forces. Aur kya chahiye humko? Smart nations need smart weapons. And they need to move in sync with technology. Aaj ki ladai jo hai, wo sirf dimag ki ladai hai. How to affect? Aap dekh rahe hain every day, kaise wo dalte hain uske andar fake news. Parson, मैंने ट्विटर के ऊपर बहुत लड़ाई कर रहा था मैं पाकिस्तानियों के साथ. आज को आई एम अ ट्विटर जनरल दिस डेज. तो किसी ने कहा, अरे सैयद साहब आप भी तो मुसलमान हो. सैयद साहब आप भी तो मुसलमान हो, कुछ तो हैरत रख लो हमले हम लोगों के लिए यहां. एंड आई हैड टू सेंड आउट अ मैसेज आफ्टर दैट. मैंने कहा हां मैं हूं भारत का मुसलमान, मैं हूं भारत का मुसलमान, इंडियन आर्मी का मुसलमान. मैं I'm a part of the Indian army, a part of the great Indian nation. Right? Nothing else. How do you expect me to be anything else after that? And that tweet went viral. You see, you have to keep countering it in the information space. The information space has to be taken under your control. And it's not good enough to leave it informally being fought by people who do not understand this game. It has to be fought formally. And Pakistan is fighting it formally through the Inter-Services Public Relations, ISPR. Okay. Most important thing for us to know, is tarah ki ladai mein agar political consensus ho to sabse badi cheez hai. If all political parties can come together and say na ye Congress ki ladai, na ye BJP ki ladai, na iski ladai, na uski ladai, ye Bharat ki ladai hai. That is the greatest thing. 1994 mein hua ye. Atal Bihari Vajpayee, leader of opposition, saath mile, BJP, Congress, everyone came together. Dono houses of parliament came together, all parties came together and passed the 1994 resolution, 22nd of February. Mark this date in your mind. It clearly said, recognizing the nature of the existential threat to the Union of India, the two houses of parliament on 22nd February 94 passed a joint resolution which declared India's intent to resolutely safeguard its unity, sovereignty and territorial integrity. Dekha, Bharat ek hai. Crisis mein कोई पॉलिटिक्स नहीं है. दिस इज योर ग्रेटेस्ट वेपन. ना F-16 उनका, ना मिराज 2000 आपका. हथियार आपका सबसे बड़ा है पॉलिटिकल कंसेंसस. दिस नॉन मिलिट्री वेपन इन योर हैंड. इन 2019 व्हाट डज पाकिस्तान एम एट? इट एम्स एट प्रिवेंटिंग इंडिया अचीविंग इट्स एस्पिरेशन एंड एम्बिशंस. रेट्रीब्यूशन फॉर 71. That is what drives the psyche of the leadership, Pakistan Army. Maybe not Imran Khan. I am being apologetic to Imran Khan. Maybe not Imran Khan. But the army, definitely, it drives their psyche. And this is the most important statement here. Keep India militarily and diplomatically imbalanced. Ye ladai military ladai nahi hai. I'm glad to see some eminent diplomats sitting with us. They all know this war is all about diplomacy. It's a war. It's a hybrid war. It's a war of economics, it's a war of diplomacy, it's a war of the military, everyone put together. Integrate Jammu and Kashmir with Pakistan through what is I call the sham azadi route. Sab Kashmiriyon ko bolo, tumko to azadi dilayenge hum. Aur aakhir mein Pakistan ka hissa banana chahe. The azadi route. This is the prime aim in 2019. But let's take one more look at the last part of the aim. The intent of the Pakistan ISI at the current moment to regain the initiative after Operation All Out. Aapko malum Operation All Out to Kashmir mein army or security forces ne chalaya hai, jisse pichle saal 253 terrorists mare gaye hain. Pichle 2 saal mein takriban 450 terrorists mare gaye hain. Usse kya hai? A part of the military space. Ye spaces hoti hain, economic space, psychological space, military space jo hai wo पाकिस्तान के हाथ से, सेपरेटिस्ट के हाथ से निकलती आई है. इट्स नॉट गॉन आउट ऑफ देयर हैंड्स, इट्स निकलती आई है.
ISI का एम है टू रीगेन द इनिशिएटिव ऑपरेशन ऑल आउट आफ्टर ऑपरेशन ऑल आउट एंड एनहांस एलियनेशन ड्यू टू पब्लिक आउटरेज एंड एक्ट्स ऑफ विलिफिकेशन. जब मैंने पहली रात को बालाकोट उसके बाद पुलवामा के बाद जो पहला आर्टिकल लिखा टाइम्स ऑफ इंडिया में उसमें एक लफ्ज इस्तेमाल बहुत इंपॉर्टेंटली किया वो था ये विलिफिकेशन. किन इस इवेंट के वजह से कश्मीरियों के खिलाफ विलिफिकेशन नहीं होना चाहिए बिकॉज अगर हुआ तो पाकिस्तान का मुद्दा एम अचीव हो जाएगा. वी वेंट स्लाइटली रॉन्ग देयर. वी कैन नॉट अलाउ दिस टू हैपन बिकॉज एम ही उनका यही है डिसयूनिटी. हाउ टू क्रिएट अ डिसयूनिटी इन इंडिया, हाउ टू क्रिएट, हाउ टू एक्सप्लॉइट दोज फॉल्ट लाइन्स विच कैन एक्चुअली बी सीमेंटेड, विच आर इन द प्रोसेस ऑफ बींग सीमेंटेड, हाउ टू क्रिएट क्रैक्स इन दोज. ओके, लेट्स कम टू जम्मू एंड कश्मीर प्रॉपर द बिग पिक्चर. दो स्लाइड में दो बड़ी पिक्चर आपको दिखाता हूं. आई एम नॉट गोइंग इन टू एनी निटिग्रिटीज. सक्सेसफुल सिटी ऑपरेशन हुए हैं, काउंटर टेररिस्ट ऑपरेशन हुए हैं पूरे दो साल. मगर एक स्मॉल ऑब्जर्वेशन विच वी हैव टू एडमिट, पहली जनवरी 2018 को 350 टेररिस्ट थे कश्मीर में. हमने 253 मारे मगर पहली जनवरी 2019 को अभी भी 350 है. सरप्राइजिंग थिंग विच इज आई शोड यू ऑन द मैप. इन्फिल्ट्रेशन के रूट ये है, रिक्रूटमेंट का एरिया ये है. 190 रिक्रूट हो गए, 75 अंदर आ गए इन्फिल्ट्रेशन के जरिए. आप कहेंगे व्हाई इज द आर्मी सिटिंग ऑन हिज हंचेस एंड नॉट कैरिंग आउट इफेक्टिव काउंटर इन्फिल्ट्रेशन. यहां बहुत हमारे हस्तियां जनरल मारवा बैठे हैं, मेरे प्रेडिसेसर एस्कॉर्ट कमांडर, और बहुत से लोग हैं पुराने डीजीएमओ बैठे हैं यहां. सबसे कह पूछ लीजिए, आपको यह बता देता है कि मिलिट्री हदबंदी क्या होती है. व्हाट इज द लिमिट्स ऑफ मिलिट्री कैपेबिलिटी गिवन द ग्राउंड गिवन योर रिसोर्सेज. यू कैन नेवर अचीव जीरो इन्फिल्ट्रेशन, नहीं हो सकता है. आप पूरे 750 किलोमीटर पे हर एक मीटर पे एक आदमी नहीं भी खड़ा कर सकते, कहीं ना कहीं से निकल जाएगा. रात के वक्त ऐसी गुमार रात होती है, हाथ दहना निकालिए तो हाथ छूते में निकल जाएगा, कोई आपको नहीं मालूम होगा. एक जमाना था 2001, 2100 टेररिस्ट वी किल्ड दैट ईयर. अभी तो 253 मारे हैं पिछले साल, आप सोचिए 10 गुना मारे थे हमने 2001 में. मगर 2500 अंदर आ गए थे, 2500 अंदर आ गए तो साहब बात तो वही हो गई एंड ऑफ द ईयर में. अभी क्या हुआ है, बिकॉज ऑफ डिफरेंट मेजर्स दैट वी हैव टेकन द स्ट्रेंथ ऑफ टेररिस्ट हैज कम डाउन टू 350. वी आर किलिंग 255, 253, बट स्टिल द स्ट्रेंथ कमिंग बैक टू 350. इसको मैं कहता हूं लास्ट माइल. जब लास्ट माइल होता है किसी टेररिस्ट मूवमेंट का, उसको आप कुचल कर हटा नहीं सकते हो, बड़ा मुश्किल होता है. नॉर्दर्न आइलैंड को देख लो आप, वहां यही हुआ था, सालों की लड़ाई चली ऐसी. पॉइंट्स, देर इज एन इंटेंस एलिनेशन, देर इज एन एलिनेशन इन द वैली एंड वी नो इट इज हैपनिंग देयर. जब आपकी मजबूती के साथ हार्डकोर ऑपरेशंस होते हैं तो दे विल बी द पीपल्स फेस विल गेट यू नो विल गेट सराउंडेड, यू विल स्टैम्प ऑन इट एंड पीपल विल बी अनहैप्पी. किसी को नहीं अच्छा लगता कि मेरे अपने घर को सर्च कराना, किसी को नहीं अच्छा लगता कि यहां से और कनॉट प्लेस तक पांच जगह हमारा चेक हो किसी चेक पॉइंट पे. दीज आर प्रॉब्लम्स विच क्रिएट एलिनेशन. एक गलत फहमी मैं आपकी दूर करना चाहता हूं लोगों की, बहुत सब कहते हैं कि सिर्फ पांच सेगमेंट के अंदर कश्मीर में एलिनेशन है. सॉरी, आई नो कश्मीर बेटर देन दैट एंड आई रोम अराउंड ऑल ऑफ कश्मीर. द एलिनेशन इज फार मोर एंड लेट्स अंडरस्टैंड इट एंड लेट्स एक्सेप्ट इट. Because then when you accept your problem, you will get down to resolving it. To think that Baramula is devoid of a terrorist, not correct. Terrorist marna ek baat hoti hai, terrorist networks ko khatam karna dusri baat hoti hai. Because agar networks nahi khatam hue, to terrorist paida ho jayenge. Pakistan ki full proxy support hai yahan par. Political, military, material, financial, ideological, psychological and information. Jo classic fourth generation वॉरफेयर होता है, हाइब्रिड वॉरफेयर होता है, वो सब यहां पर कायम है. तो इसके अंदर अगर असलियत में देखें आप, तो सबसे ज्यादा सक्सेस हमको यहां मिली है मिलिट्री में. वेयर ईयर ऑन ईयर वी हैव किल्ड टेररिस्ट आफ्टर टेररिस्ट, बट आर एफर्ट ऑन द अदर साइड आइडियोलॉजिकल, द जिहादी एलिमेंट,
the radical element, psychological, information, financial. Oh, the national, the NIA is now got after the financial conduits, but it will take some more time before they can bring it down. What I'm trying to say is, ek galat fehmi aur ek galat concept adopt hua hai hamare saath. Wo hai, humne hybrid war ko conventional taur pe ladne ki koshish ki hai. Hybrid war kabhi conventional taur pe nahi ladi jati. Hybrid ko sirf marega to hybrid marega. To isko kehte hain, iska jo concept hota hai ladne ka, usko kehte hain the all of government approach. Every department of government is responsible to fight this war. You can't say army hamari sarhad ke upar army baithi hai aur hum secure hai. Sorry, the whole idea is this ke us army ke aar paar nikal kar ye ladai ladi ja rahi hai. Aapke dimagon mein ladai ladi ja rahi hai, aapke bankon mein ladai ladi ja rahi hai, aapke resources, economic resources pe ladai ladi ja rahi hai. Pakistan is smarter than you think. Zia had a very devious brain and he brought all this to the fore, which is why today we have to be smarter in fighting this. And the Indian public, no doubt, ye duniya mein kahin par bhi hoga, in the Indian public is running out of patience. We are running out of patience. We are vulnerable to the deep state. Deep state to Pakistan ki hai, to ISI hai, Pakistan army hai, terrorist leadership hai, isko sabko milakar deep state kehte hain. Ye deep state ki jo ideology hai, we are now reaching the end of our tether. And that is the whole intent of Pakistan, ke aapko aisa frustrate kare ke aapke saath option hi na chode koi. Okay. जहां हम बिल्कुल पीछे हैं वो है सूचना, इंफॉर्मेशन. द इंफॉर्मेशन गेम वी आर वेरी फार बिहाइंड. चंद एक बातें और. पॉलिटिकल कंसेंसस, वी आर होपिंग दैट ग्रेटर पॉलिटिकल कंसेंसस कैन कम अबाउट. गुड, सिक्योरिटी फोर्सेस का कॉपरेशन बहुत बढ़ चुका है, मगर मैं एक चीज सिर्फ सलाह के तौर पर देता हूं कि आर्मी को इस पूरी लड़ाई में आर्मी को अभी भी लीड करने की जरूरत है. अगर किसी को समझ है हाइब्रिड लड़ाई की तो आर्मी को समझ है. मगर इस तरह की लड़ाई में क्या होता है कि जब सिचुएशन इंप्रूव होने लगता है तो आर्मी ऑटोमेटिकली पीछे हटने लगती है एंड द सिविलियन एलिमेंट्स स्टार्ट टेकिंग द स्पेस. दैट डिनोट्स, दैट शोज दैट यू आर सक्सीडिंग. अगर आप सक्सेस बिल्कुल हासिल कर दिया आपने, आर्मी तो पीछे हट गई और पुलिस, अदर सिक्योरिटी फोर्सेस, गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स, दे टेक ओवर एवरीथिंग. पॉलिटिशियन, द मोस्ट इंपॉर्टेंट एलिमेंट इन दिस इज द पॉलिटिशियन. ही कम्स डाउन टू द ग्राउंड. अब पॉलिटिशियन जो है अपने कॉन्स्टिट्यूंसी में जा सकता है, अपने लोगों के साथ बात कर सकता है बैठ के. रोज की पॉलिटिकल एक्टिविटी जो हरियाणा में, पंजाब में, यूपी में होती है, वो जम्मू कश्मीर में हो सकती है, आजकल नहीं हो सकती. Remember that the political element of this in hybrid war, I always consider the politician is your soldier. Jab politician empower ho jata hai, secure feel karta hai, and he can go down to the ground, that is the greatest victory that you have. Trifurcation of Jammu and Kashmir, Ladakh is being sought. I have no opinion on that. Article 370, 35A, nikalna to hai hi isko, chana to hai hi isko. एक ना एकदम जब जम्मू कश्मीर इज कंप्लीटली मेनस्ट्रीम, कंप्लीटली इंटीग्रेटेड, इट हैज टू गो. बात डिबेट जो हमें वर्तलाब है इज कब जाना चाहिए, व्हेन शुड इट गो, व्हेन इज द मोस्ट अपॉर्चून मोमेंट व्हेन यू शुड गो, व्हेन इट इज टू योर एडवांटेज ऑफ द नेशन, नॉट टू द एडवांटेज ऑफ पाकिस्तान. एंड लास्टली, इंटरनेशनल ओपिनियन जो है जम्मू कश्मीर पर बड़ा नेबुलस है. We have scored a reasonably good victory in the last 1 month. कि हमने काफी हमारी डिप्लोमेसी, बड़ी प्रोएक्टिव डिप्लोमेसी करके काफी अचीव किया है. एंड लेट्स नॉट लुक एट चाइनाज रिफ्यूजल ऑन मौलाना अजहर मसूद एज एन एलिमेंट ऑफ फेलियर. आई डोंट कंसिडर इट एलिमेंट ऑफ फेलियर. आई कंसिडर इज एज अ वेट एंड वॉच. होगा, कभी होगा. देर आर इनफ आर्ग्यूमेंट्स. आज शाम के आप टेलीविजन पर देखें तो 9 बजे आपको सब आर्ग्यूमेंट्स मिल जाएंगे कि क्यों है, क्यों नहीं है और कहां होना है इसको. बट इट इज नॉट गोइंग टू हैपन इमीडिएटली. व्हाट यू रियली इज अलूडिंग जम्मू एंड कश्मीर इज हाई क्वालिटी गवर्नेंस.
और यहां पर मेरा डिमांड है टू द सिविल सर्विसेज ऑफ इंडिया, एमिनेंट सिविल सर्वेंट्स ऑफ इंडिया, आउटस्टैंडिंग सिविल सर्वेंट्स ऑफ इंडिया, हु हैव गिवन सो मच टू द नेशन अदरवाइज. इट इज नाउ देयर ओकेजन टू राइज. द बेस्ट ऑफ टैलेंट मस्ट बी अवेलेबल टू जम्मू एंड कश्मीर टू पुल इट आउट फ्रॉम द थ्रोज ऑफ लो लेवल गवर्नेंस, करप्शन विच वी एसोसिएट विद जम्मू एंड कश्मीर. दिस इज द मीनिंग ऑफ ऑल ऑफ गवर्नमेंट अप्रोच. हाइब्रिड वॉर को लड़ाई करने का तरीका. पाकिस्तान में क्या सिचुएशन है विच इज हेल्पिंग देम? वन आर टू स्लाइड्स ऑन दिस. दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट. डीप स्टेट, जो नई स्ट्रेटजी है डीप स्टेट की, क्रिएट अ साइकिल ऑफ टेरर, मैनेजेबल इंडियन रिट्रीब्यूशन, मतलब इंडिया के लिए एक प्रॉब्लम खड़ा कर दें कि क्या रिट्रीब्यूशन क्या होना चाहिए. एस्केलेट हो जाए, उसके बाद डीएस्केलेट हो जाए, और उसके बाद नेक्स्ट अपॉर्चुनिटी के लिए वेट करें. नाउ यू सीन 14 फरवरी से लेकर और 26 फरवरी तक यही हुआ एग्जैक्टली. एंड दिस इज पार्ट ऑफ देयर वेपनरी, इज पार्ट ऑफ देयर वेपनरी. जो स्ट्रेटेजिक इंपॉर्टेंस जो पाकिस्तान की है, जिसको मैंने आपको एक्सप्लेन किया, वो और बढ़ रही है अब बिकॉज ऑफ अफगानिस्तान. क्योंकि द अमेरिकन्स आर वेरी कन्विंस्ड that they can't go it alone. It's with the Taliban, everything has to be in sync with Pakistan. Pakistan being the important neighbor, it has to be with them. And therefore, Pakistan will take full advantage of this, and they're already taking full advantage. The precarious economic situation, Pakistan ki jo hai, seems that this issue is not making a difference, it seems. It seems that through this last 1 month, the economics of this entire situation in Pakistan has hardly been touched upon. It seems that they have got the full assurance of China, Saudi Arabia, and probably even an IMF loan when they're coming their way. Sorry, civil society, I missed that last part. Civil society and media is in paralysis. Complete paralysis. Aapko yaad dila dun main, Ayub Khan ko, to bring Ayub Khan down, it was a civil society movement. Today, civil society is paralyzed. In Pakistan, China and Saudi support is presumed as guaranteed, virtually guaranteed. Aap dekh rahe hain abhi. Vulnerability to internal dissension is very, very high. Ab ye hai hamare liye scope. Agar internal dissensions, agar Baloch problem hai, agar Pakhtun problem hai, Sindh problem hai, Muhajir problem hai, Altaf Hussain baithkar wahan se speech deta hai London se. Why can't we be a little more proactive on this? I'm sure the government of India is already doing this. This is not something which can happen overnight. Iske networks aap raat bhar mein to bana nahi sakte. Ye waqt lagta hai isko banane mein, isko karne mein. Umeed hai ki iske upar kaam chal raha hai. Sabse badi baat hai ki usko samajh hai Pakistan ko, somehow the belief that nuclear capability jo hai, usse conventional war foreclosed ho gayi hai. That India will never fight a conventional war. This is a matter of psyche. कि हम डरते हैं. प्रॉब्लम यह है कि हमको डराने के लिए, आंखें दिखाने के लिए पाकिस्तान तैयार रहता है हर वक्त. किस चीज से? मुशर्रफ साहब कहते हैं, हर इंटरव्यू में कहते हैं, अरे जनाब क्या बोल रहे हो, हमारे पास भी तो परमाणु हथियार है. डू यू एवर हियर मोदी जी एवर टॉकिंग अबाउट न्यूक्लियर वेपन्स? डू यू एवर हियर राजनाथ साहब और द इंडियन डिफेंस मिनिस्टर talking anything about nuclear weapons? Aaj tak nuclear weapon ka Indian leadership ne baat hi nahi ki hai kabhi. Rightly so. We are a big country. We are a responsible country. We know that nuclear weapons are not meant for war fighting. It is meant for deterrence. But here is a rogue state. Here is a rogue state talking about this every day because it wants to send a message into the minds of the leadership. Humko prod karoge, humko dara तीलियों के साथ मारोगे, हम तुमको हथियार, परमाणु हथियार से मारेंगे. दे डोंट रियलाइज वन थिंग कि एक टैक्टिकल न्यूक हमारे ऊपर पड़ गया तो मैसिव रिटेलिएशन हमसे भी हो सकता है. मैसिव रिटेलिएशन भी हमसे भी हो सकता है. दे डोंट रियलाइज दैट दिस इज नॉट अ वन साइडेड थिंग. दोनों कंट्रीज के पास तो न्यूक्लियर वेपन्स है. इट हैज मास्टर्ड द आर्ट ऑफ डिनायल, दैट हैज बिकम अ वेपन बाय इटसेल्फ. आज है हमने किया है, कल हमने नहीं किया है. I mean, every day is a different story. Subterfuge, covert, and information operations. This is the essence of the war, modern warfare today. Denial, information operations, subterfuge,
hybrid war. These are all the elements of modern warfare today. And what is aiding it so much? The internet. Internet, social media. Yes, isko sabse zyada madad de raha hai. Too deeply in the throes of radicals who are treated as friendlies. Itne bahut se radical organizations hain jinhone hissa bhi liya hai in elections, magar mercifully the Pakistani public seems to be reasonably sensible that these have not been politically empowered. Strategy to iske baad Pakistan ki strategy kya hai Jammu Kashmir mein or against India overall? Pehla hai ke prevent any asymmetry. Don't allow the Indian armed forces an asymmetric advantage. ये नहीं कि आपकी काबिलियत यहां और पाकिस्तान की काबिलियत यहां, ये मत अलाउ करो. हमारी काबिलियत टू बी इफेक्टिव शुड बी 1.7:1 इन कैलकुलेशन टर्म्स. वी मस्ट नॉट एवर डाइल्यूट दैट. एंड इट्स इंपॉर्टेंट देयरफॉर दैट द एलोकेशंस ऑफ द डिफेंस बजट फॉर द इंडियन आर्म्ड फोर्सेस मस्ट ऑलवेज बी इन सिंक विद द रिक्वायरमेंट्स ऑफ द रेशियो ऑफ 1.7:1. ये अनफॉर्चुनेटली लोगों में समझ नहीं है. Create a bogey of first strike in nuclear domain. Pehla strike karenge hum. Aap 5 kilometer apna pehla IBG na bhejo, integrated battle group, aur hum usko nuke kar denge. Tactical nuke. Aisa kuch nahi hoga. Ab aap dekh rahe ho ke humne surgical strike 28 September 2016 se pehle rung of escalation pe. Iske baad main to soch raha tha zarur hoga kuch na kuch. Mujhe nahi malum tha ke 12 hawai jahaz jaakar karenge aisa. I never expected 12 aircraft, frankly saying. My compliments to the Indian Air Force that they could do this. Such an amazing thing. The decision making was even more difficult. The risk calculation was extremely difficult. Imagine now, let's say 15th of June, random date, फिर से कुछ हो गया. एक बड़ा सा suicide bomber अपने आप को strap करके आ गया and did something, and you have large scale casualties in Kashmir, and you have to something else has you have to respond again. You will have to climb another rung of the ladder. ये एस्केलेटरी लैडर होता है. डिप्लोमेसी के साथ डिप्लोमेसी बिकम्स मोर एक्टिव बट मिलिटेरली इट बिकम्स अ मेजर चैलेंज टू मीट द नेक्स्ट रंग ऑफ द लैडर. एंड उसमें देखना पड़ता है कि कितनी रिस्क है. दैट इज द इंपॉर्टेंट थिंग. इट वॉन्ट्स इट कलूड्स विद चाइना टू पोज अ टू फ्रंट थ्रेट टू यू. इंप्लॉयज फोर्थ जेनरेशन वॉरफेयर टू फाइट द प्रॉक्सी वॉर. ये प्रॉक्सी वॉर जो है प्रॉक्सीज के साथ जिसमें हम डिनायल कर सकते हैं वो कि हम तो पोलिटिकल सपोर्ट देते हैं सिर्फ और कुछ नहीं. ये प्रॉक्सी वॉर लड़ते रहेंगे. और फोर्थ जनरेशन वॉरफेयर इज ऑल अबाउट द यूज ऑफ प्रॉक्सीज अलोंग विद टेक्नोलॉजी व्हिच इज नाउ इमर्जिंग टुवर्ड्स फिफ्थ जनरेशन वॉरफेयर. साइकोलॉजिकल वॉरफेयर टू कॉज डिसेंशन एंड एक्सप्लॉइट द इंडियन फॉल्ट लाइंस जो जिया की पूरी डॉक्ट्रिन है जिया की. लास्टली कॉन्स्टेंटली मैनेज द रिस्क एंड प्रिवेंट क्रॉसिंग द थ्रेशहोल्ड. जितना रिस्क है इसके अंदर ऐसे एक्शन करो कि भारत जो है उसके लिए सबसे बड़ा प्रॉब्लम जो है भारत के लिए वो हो जाए. इंपोज ए पॉलिसी डेडलॉक ऑन इंडिया रिस्पॉन्स ऑप्शंस. क्या करें? इधर जाएं कितने इंटेंसिटी के साथ करें, कितने वेट के साथ करें, एयरफोर्स के साथ करें कि आर्मी के साथ करें, नेवी के साथ करें, किस चीज के साथ करें? पॉलिसी डेडलाइंस डेडलॉक इन द माइंड. दिस इज इन द माइंड एंड दैट इज वेयर द क्लैरिटी हैज टू कम. दैट इज वाई योर स्ट्रेटेजिक एनालिस्ट योर थिंकर्स हैव टू एकेडमिक थिंकर्स एवरीवन हैज कम टू द सपोर्ट ऑफ द गवर्नमेंट to give the government the best of advice. Yeah, aapne dekha this whole thing was played out in the last couple of days. Issue of PDSA. PDSA means post damage strike assessment. Ye politicized ho gayi ye cheez unnecessarily. The best way of understanding, main aapko choti si ek kahani sunata hu. Unfortunately General Vij nahi aaya hai aaj. General Nirmal Vij. Jab General Nirmal Vij army chief the, bade khunkhar army chief the wo. बड़ा डर लगता था उनसे जब आते थे मेरे पास. कभी वो आकर हर दफे पूछते थे कि तुमने कितनी बना ली लाइन ऑफ कंट्रोल एलसी फेंस कितनी बना ली. मेरे इलाके में 90 किलोमीटर बननी थी और बड़ी मुश्किल हो रही थी बनने के लिए. टू द सीज फायर जमाना था. सीज फायर नहीं था उड़ी में. एंड एवरी टाइम एवरी डे वी यूज टू फायर. मिसाइल फायर करते थे. वो फोर्स डायरेक्ट फायरिंग रोल करते थे हम. बड़ा मजा आता था करने में. ठीक है. धज्जियां उड़ाते थे पाकिस्तान की बहुत. And every day the MO directorate in the morning they had their update and वहां जनरल विज को बताते थे कि वो 19W जो है वो 12 ब्रिगेड ने इसको मारा उसको मारा इधर बंकर तोड़ दिया इधर बंकर तोड़ दिया. तो जनरल विज आफ्टर फ्यू डेज लाफिंगली सेड वो जो कमांडर है ना और जो जीओसी है उसको बोलो क्या तुम करते तो रहते हो कभी बताओ भी कि क्या किया है.
समझाओ कैसे किया है. When this message came to me, I said, no one is believing me. So I got my Gurkhas, 39GR, बड़ी तगड़ी यूनिट. मैं कहा देखो जितने हथियार लगाए ना उतने कैमरे चाहिए मुझे. ठीक है, कैमरा इज अ बिग वेपन. लेट मी टेल यू, कैमरा इन वॉरफेयर इज अ बिग वेपन. जितने गन लगाइए उतने कैमरे लगा दो. एंड नेक्स्ट मॉर्निंग व्हेन वी स्टार्ट द फायर असॉल्ट, यू नो द गन्स वर फायरिंग द मिसाइल. द मोमेंट द मिसाइल वॉज फायर्ड, देयर शुड बी गुरखास जंपिंग अप फ्रॉम अंडर द वॉल्स एंड टेकिंग फोटोग्राफ्स, टेकिंग वीडियोज. वीडियो बनाए पूरे हमने और नीचे जल्दी से ले आए उड़ी में, और उड़ी में हमने इसको पुट इट टुगेदर एंड वी रेस्ट टू बदामी बाग इन श्रीनगर. एंड वहां से हमने थ्रू रैक्स वी सेंट टू द एमओ डायरेक्टर. नेक्स्ट मॉर्निंग जनरल विच को दिखाया हमने वीडियो. जनरल विच का एक ही कमेंट था, ये बात हुई. ये बात हुई. मैं ये कह रहा हूं सिर्फ इतना कि PSDA इज वेरी इंपॉर्टेंट, पोस्ट स्ट्राइक, पोस्ट डैमेज स्ट्राइक असेसमेंट. ठीक, इन फैक्ट इट्स द अदर वे अराउंड, इट्स PSDA, सॉरी माय मिस्टेक, पोस्ट स्ट्राइक डैमेज असेसमेंट. एंड मोस्टली यू हैव टू प्लान फॉर इट. इट्स नॉट एन ऑब्वियस थिंग, इट इज नॉट ऑलवेज इजी टू डू इट, बिकॉज द एनिमी विल ऑलवेज टेक मेजर्स टू एंश्योर दैट यू डोंट गेट दैट इंफॉर्मेशन, बट यू मस्ट प्लान फॉर इट. हैज डिटरेंस बीन अचीव्ड? ये सवाल हर वक्त यहां आ रहा है कि डिटरेंस हो गई है, कि पाकिस्तान दोबारा नहीं करेगा. देयर इज अ लॉट ऑफ टॉक. व्हाट डिड द सर्जिकल स्ट्राइक्स ऑफ 2016 अचीव, जबकि दोबारा पुलवामा हो गया? लेट मी अश्योर यू, नन ऑफ दी स्ट्राइक्स आर फॉर डिटरेंस. अरे डिटरेंस इससे थोड़ी होता है कि एक पांच रेड कर दिए हमने. दिस इज मैसेजिंग, दिस इज स्ट्रेटेजिक मैसेजिंग. व्हाट यू आर सेंडिंग इज अ मैसेज टू योर एनिमी, टू द एडवर्सरी, टू टेल हिम मुझ में भी काबिलियत है, मैं काबिलियत रखता हूं, मैं डिसीजन मेकिंग भी कर सकता हूं. आई एम नॉट पैरालाइज्ड बाय इन डिसीजन मेकिंग. If required, I will climb 5 rungs of the ladder simultaneously and I will hit you. That is the message which is going. Unfortunately, media ne public ko explain hi nahi kiya hai ye. Aur public ko ye samjha diya hai ki kya fayda hai iska karne ka jabki dobara ho sakta hai. Are main to keh raha hu kal bhi ho sakta hai dobara. This is not a failure. It's not a failure of deterrence. Key powers are accepting India's right to retaliate. That's a big achievement. Yet, फुल स्पेक्ट्रम कन्वेंशनल वॉर नॉर लिमिटेड वॉर हैज बीन इनिशिएटेड. कोई नहीं हुआ ऐसा इन वेस्ट. मैं समझता हूं एंड आई एम श्योर माई मिलिट्री कलीग्स विल अग्री विद मी, द इन्वेस्टमेंट ऑफ इंडिया, आई एम नॉट सेइंग एनी पार्टी और एनी गवर्नमेंट, द इन्वेस्टमेंट ऑफ इंडिया इन इट्स आर्म्ड फोर्सेज हैज बीन इनसफिशियंट. मैं इतना कह रहा हूं. आज थोड़ी कह रहा हूं कि आज कम हुआ है या पिछले साल कम हुआ है, उससे पहले कम हुआ है. अरे मुद्दतों से हो रहा है ये. You are stripping your armed forces of their capability and power. Wo kabliyat dijiye aap armed forces ko, dekhiye armed forces kya nahi kar sakti hai. And that is what will achieve deterrence. And unlike 71 or 2008, it is public opinion which is making a huge difference. 2008 mein 165 log mare the Mumbai mein, is the 40 log mare. Magar us time pe clamor for war was not there. Why? Social media hi nahi tha. You are just realizing what a difference social media is making to this entire situation. Okay, we are coming towards the end. India will need to invest much more in its armed forces. War is simply the last option. Because jo bhi television studio ke warriors hai na, unke liye mujhe ek hi sawal hota hai. If you are planning to go to conventional war, koi conventional war jo hai, kisi general se pooch lijiye. वॉर तब तक इनिशिएट नहीं होती है जब तक कि पॉलिटिकल एम और मिलिट्री एम क्लियर ना हो. आप मुझे कुछ ही लफ्जों में समझा दीजिए, पॉलिटिकल एम क्या है, मिलिट्री एम क्या है लड़ाई लड़ने का, कोई नहीं समझा सकता. देयरफॉर द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, द डिसीजन टेकन टुडे इज द राइट डिसीजन. व्हाट द डिसीजन व्हिच हैज बीन टेकन इज द करेक्ट डिसीजन. कश्मीर में व्हाट शुड बी योर एम? We are coming back to Kashmir. What should be your aim? This is what your aim should be. To mainstream the state of Jammu and Kashmir to the rest of India. Through the political, social, economic and psychological domains. Simple military political aim. Political, aap samjhe, national aim. It caters for entire hybrid warfare. Pura hybrid strategy, jisko maine aapko samjhaya, wo puri hybrid strategy iske andar shamil hai.
और ये कैसे हो सकता है, इसको जमीन के ऊपर कैसे कर सकते हैं? लेट्स लुक एट द डोमेन्स। मिलिट्री में कंटिन्यूटी एंड लॉन्ग टर्म अप्रोच, ये नहीं कि विंटर स्ट्रेटजी क्या है, समर स्ट्रेटजी क्या है। ऑल आर जनरल्स नो दिस। द बिगेस्ट प्रॉब्लम इज के विंटर में क्या करोगे, समर में क्या करोगे? कुछ नहीं। 2025 तक क्या करोगे? 2025 में व्हाट डू यू वांट टू एम अचीव? कॉन्फ्लिक्ट थ्योरी अप्लाई करिए, जो आपने 1989 में अप्लाई किया था स्ट्रेटजी और टैक्टिक्स, वो 2019 में नहीं कर सकता। बी वेरी क्लियर। गवर्नेंस, ऑल ऑफ गवर्नमेंट अप्रोच, देयर आर फार बेटर ब्रेन्स इन दिस हॉल टू टेल अस कि क्या हो सकती है ऑल ऑफ गवर्नमेंट अप्रोच। पॉलिटिकल एंड सोशल, इंटीग्रेटिंग द रीजन। ये जम्मू कश्मीर लद्दाख को तोड़ना क्यों है? मैं तो कहता हूं, मैं चांसलर ऑफ सेंट्रल यूनिवर्सिटी कश्मीर एंड पार्थ सारथी साहब हैं चांसलर ऑफ सेंट्रल यूनिवर्सिटी जम्मू। हमारी इच्छा है दोनों की, हम अपनी यूनिवर्सिटीज को लेंगे, इन दोनों को प्लेटफॉर्म बनाएंगे। जम्मू के लोग और कश्मीर के लोग जो एक दूसरे की तरफ झांक कर भी नहीं देखते हैं, उनको हम साथ बिठाएंगे, उनके हम दिल से दिल मिलाएंगे, मीटिंग ऑफ माइंड्स कराएंगे। स्पोर्ट्समैन, लॉयर्स, टीचर्स, वुमेन, बिजनेसमैन, अरे डोमेन ही डोमेन है। बैठिए, बात करिए, वार्तालाप करिए, डिबेट करिए, कुछ भी करिए, मगर एक दूसरे से मुंह तो मत फेरिए। वो मुंह फेर के बैठ जाओगे तो कहां से सॉल्यूशन आएगा? ये देखिए, रिटर्निंग ऑफ कश्मीरी पंडित्स, यू हैव टू एनेबल के बात करने के लिए तो बहुत चीज है, बट द रिटर्निंग ऑफ कश्मीरी पंडित्स इज एन एसेंशियल पार्ट ऑफ द स्ट्रेटजी। 1200 कश्मीरी पंडित्स केम बैक इन जनरल मारवास टाइम, माय टाइम व्हेन ही केम बैक, वो 1200 के 1200 है, वैसे ही है। ग्रास रूट्स पॉलिटिक्स, जो मैंने कहा पॉलिटिशियन का, द रिटर्न ऑफ द पॉलिटिशियन बैक टू द ग्रास रूट्स इज एन एसेंशियल एस्पेक्ट। इकोनॉमिक, 370 में बहुत लूप होल्स हैं। ये ललित ग्रैंड होटल कैसे आया कश्मीर में? ये ताज विवांता कैसे आया कश्मीर में? अरे केम थ्रू ऑल काइंड ऑफ लीगल लूप होल्स। आप इकोनॉमिक एक्टिविटीज पूरी कश्मीर में ले आ सकते हैं, एंड 370 को आप सक्रमेंट कर दो पूरा। 370 इज एन इररेलेवेंट थिंग कंप्लीटली। आइडियोलॉजिकल, सिक्योरिंग द असिस्टेंस ऑफ द इंडियन मुस्लिम क्लर्जी, एंड दिस इज मे बी अ पॉइंट विच मे नो पीपल मे नॉट अग्री विद मी। अगर 500 मौलवी आ सकते हैं मोदी जी के यूं कहने पे, और विज्ञान भवन में जब किंग अब्दुल्ला ऑफ जॉर्डन आए थे तो 500 मौलवी आए थे, मुझे भी बुलाया था, हालांकि मैं मौलवी नहीं हूं, मगर मुझे बुलाया, मैं मिला वहां किंग अब्दुल्ला से भी मिला मैं। बट आई वाज अमेज्ड, 500 मौलवीज हैव कम हियर व्हेन मिस्टर मोदी हैज कॉल्ड देम। अरे नेक्स्ट टाइम 50 मौलवीज इज ऑल आई नीड, लेट मी टेक देम टू कश्मीर, और समझाओ द यूथ मस्ट सिट अराउंड अस एंड टॉक टू अस, वी विल टॉक टू यू। अरे 2011 में एक दफे देवबंद ने कह दिया कि टेररिज्म एंड इस्लाम आर नॉट इन सिंक विद ईच अदर, और उसके बाद दोबारा कहा 2016 में, 5 साल के बाद। अरे ये तो रोज कहना है, वी हैव टू से दिस एवरी डे, वी हैव टू टेल आवर यंगर पीपल एवरी डे, जो तुम कर रहे हो ये इस्लाम के नाम पे नहीं है, दिस इज नथिंग टू डू विद इस्लाम, एंड डोंट गेट मिसलेड बाय दिस एंटायर थिंग। इंफॉर्मेशन एंड साइकोलॉजिकल, फुल स्पेक्ट्रम इंफॉर्मेशन स्ट्रेटजी, ये सबसे बड़ी कमजोरी है। आई कांट एक्सप्लेन दिस इन डिटेल, बट देयर इज अ होल नेसेसिटी टू हैव अ होल टॉक ऑन दिस बाय इटसेल्फ। जो मैंने एक छोटा सा ये वो दिया है स्लोगन, कॉन्वर्जेशंस विदाउट आउटकम, बात करते रहो, सोचो मत इसका आउटकम क्या है। कल लेफ्टिनेंट उमर फयाज, आप होप यू नो हिज नेम, रिमेंबर हिम, उसके ऊपर एक किताब लिखी है, ए यंग लेडी डॉटर ऑफ एन आर्मी ऑफिसर, भावना अरोड़ा उसका नाम है, शी रोट दिस बुक। We had the release function at Rajiv Center yesterday. So they asked me to come and speak there. मैंने उनको एक ही चीज कही, मैं कहा जो 2016 में पानी मारा गया तो पूरा कश्मीर उठ गया और कहा कि हर घर से निकलेगा बुरहान वानी। मैं कहा can't we create a slogan in the rest of India in 2019? हर घर से निकलेगा एक उमर फयाज, कब तक रोकोगे? And today in the morning, I'm happy to see this in the media. You see, these are the war of ideas. It's the war of narratives. It's the war of information. You have to keep playing on this, on these sentiments all the time. Last, it may be appropriate to understand at this stage why the Israeli model does not apply here. क्योंकि बहुत भारत के अंदर सब कहते हैं, इज़राइल ने कर दिया तो भारत क्यों नहीं कर सकता? It's a completely different situation.
इट्स अ कंप्लीटली डिफरेंट सिचुएशन। इसराइल को अमेरिका का पूरा सपोर्ट है, इसराइल का कोई न्यूक्लियर परमाणु वाला कोई देश नहीं है एज इट्स नेबर। यू मे कंसिडर ईरान, बट ईरान इज फार अवे एंड दे आर नॉट न्यूक्लियर एनी वे। डोंट कोट दिस मॉडल अननेसेसरली, वी हैव आवर ओन मॉडल एंड वी विल सक्सीड विद दैट मॉडल। What India does not need is a vociferous public opinion urging war against Pakistan. Leave it to your leadership. Leave it to your political leadership. They are good enough. They are outstanding. They will achieve everything. They will give the nation the necessary victory. It is better to strengthen the public opinion in favor of a united India, to stand up to Pakistan's nefarious designs. All that your armed forces require is what is called a firm base. एवरी मिलिट्री माइंड हियर यू विल रिकॉल, हमले में जाते हैं तो एक ही चीज चाहिए, फॉर्म बेस। फॉर्म बेस, फॉर्म बेस के बिना कोई फौज हमले में नहीं जाएगी। वो फॉर्म बेस हमको दे दीजिए। वो फॉर्म बेस आता है थ्रू द यूनिटी ऑफ इंडिया। इफ यू गिव अस दैट फॉर्म बेस, देयर इज नथिंग दैट द आर्म्ड फोर्सेस ऑफ इंडिया कैन नॉट अचीव। जय हिंद एंड थैंक यू।